अनुनाद खबरों की गूंज। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल अनुनाद न्यूज को और खबरों को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी दबाएं। जपला रेलवे क्रॉसिंग गेट तोड़ने वाला हाईवे जब्त, चालक फरार। पूर्व मध्य रेलवे के जपला रेलवे क्रॉसिंग पर गेट तोड़ने के मामले में आरपीएफ ने एक हाईवे को जब्त किया है। इस मामले में आरपीएफ के प्रभारी निरीक्षक एसपी से ने बताया कि रेलवे अधिनियम की धारा 154 के तहत कांड संख्या 5/19 दर्ज किया गया है। उन्होंने बताया कि हाईवे का चालक पुलिस को देखकर फरार हो गया है। उक्त हाईवे का नंबर जेज 14-0578 है। बताया जाता है कि उक्त गेट तोड़ने के बाद गाड़ी छोड़कर चालक फरार हो गया। आगे उन्होंने बताया कि पुलिस चालक और मालिक का पता लगा रही है। इस मौके पर सहायक अवर निरीक्षक आरपी सिंह और पुलिस के कई जवान शामिल थे। रिपोर्ट संजय ओझा की।